Good morning students, it is your English class. Open your the English root textbook page number 21. पेज नंबर 21 में कल हमने साउंड ऑफ वॉवेल आई वर्ड्स पढ़े. आज की क्लास में हम इसका एक क्विक रिविजन करेंगे. ओके, सो लेट्स बिगिन आवर क्लास. द फर्स्ट वर्ड इज FIG, फिग. FIG, फिग. फिग मीन्स अंजीर. अंजीर किसको कहते हैं? फल को कहते हैं, फ्रूट को कहते हैं. PIG, pig. PIG, pig. Pig is an animal. BIG, big. BIG, big. Big means बड़ा, huge. An elephant is an big animal. PIT, pit. PIT, pit. Pit means गड्ढा. KIT, kit. KIT, kit. Kit means सामान. HIT, hit. HIT, hit. Hit means मारना. ZIP, zip. ZIP, zip. Zip means chain. SHIP, ship. SHIP, ship. Ship means जहाज. TIP, tip. TIP, tip. Tip means नोक. इस तरह से आपको डेली साउंड ऑफ वॉवल आई वर्ड्स रिवाइज करने हैं. ओके, सो लेट्स डू सम एक्सरसाइज. सो इन टुडेज क्लास वी विल प्रैक्टिस एन एक्सरसाइज मेक न्यू वर्ड्स. आज हम लोग मेक न्यू वर्ड्स की प्रैक्टिस करेंगे. फर्स्टली पुट टुडेज डेट. टुडे इज 24 नवंबर 2020. आज की डेट और आज की हेडिंग मेंशन करना है. ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ लेटर्स लिखे हुए हैं BDFPW. आपको उसके साथ क्या ऐड करना है? IG, एग. IG, एग. जब बी में हम लोग IG, एग ऐड करेंगे तो कौन सा वर्ड फॉर्म होगा? BIG, बिग. ओके, तो BIG, बिग. यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे? BIG, बिग. सेकेंड लेटर है D. DIG, डिग. यहाँ पर हम लोग लिखेंगे DIG, डिग. थर्ड लेटर है F. FIG, फिग. यहाँ पर हम लोग लिखेंगे FIG, फिग. फोर्थ लेटर है P. P में IG ऐड करेंगे तो क्या बनेगा? PIG, पिग. PIG, पिग. लास्ट लेटर है W. W में IG ऐड करेंगे तो बनेगा विग. WIG, विग. WIG, विग. इस तरह से ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई. कौन कौन से वर्ड फॉर्म हुए? BIG, बिग. DIG, डिग. FIG, फिग. PIG, पिग. WIG, विग. ओके, तो इस तरह से आपको ये एक्सरसाइज आज कंप्लीट करनी है. ओके किड्स, थैंक यू स्टूडेंट.